दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि ये मेरे पास में एक सेलिंग फैन है मैसॉर कंपनी का। और दोस्तों इसमें प्रॉब्लम जो है वो बहुत ही खास प्रॉब्लम है और ये ज़्यादातर फैन में जो है वो आ जाती है। तो दोस्तों आप वीडियो पर अंत तक बने रहें क्योंकि हो सकता है कि आपके फैन में भी ये प्रॉब्लम कभी ना कभी आई हो या फिर आ भी सकती है। एक स्क्रू ड्राइवर से जो है इसको अच्छी तरह से उठा लेता हूँ और उसके बाद इसकी दोनों वायर्स को लाइट में लगा करके देखता हूँ। देखिए दोस्तों इसमें ये प्रॉब्लम है कि ये चल नहीं रहा है। देखिए ये घूम रहा है थोड़ा बहुत। अगर मैं इसको हाथ से घुमाता हूं तो ये घूमता ज़रूर है, लेकिन अगर मैं इसको लाइट में लगाता हूं तो ये बिल्कुल भी देखिए ये नहीं चल रहा है, ये रुक रुक के चल रहा है दोस्तों। यही इसमें प्रॉब्लम है देखिए। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे यही मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों इसके लिए मुझे इस फैन को खोलना होगा। तो मैं फटाफट से इसको जो है वो ओपन कर लेता हूं और उसके बाद देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम होती है। दोस्तों इसके स्क्रू जो हैं वो मैंने अलग कर लिए हैं। अब दोस्तों मैं इसको अलग कर लेता हूं। देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से हटा दिया है और दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि फैन की जो मोटर है वो बिल्कुल ही ठीक है। मोटर में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों चलिए इसको मैं हटा देता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है। देखिए दोस्तों इसमें काफ़ी जो है वो जंग है और यहाँ पर जो इसका ग्रीस है वो बिल्कुल ही खराब हो गया है। क्योंकि दोस्तों क्या हुआ है कि इस फैन में जो है इस जगह से इसकी रॉड से जो है वो यहाँ से जो है वो पानी आया, पानी जो है यहाँ से होकर के सीधे इसके बेरिंगों में आया है और बेरिंग जो है वो इसके जिनमें जंग आ गया है और ये जाम हो गए हैं। तो दोस्तों अगर इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है तो या तो हम इसके बेरिंगों को जो है वो चेंज कर सकते हैं, तब भी ये फैन जो है वो अच्छी तरह से चलने लगता है। पर दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ इन बेरिंगों को आसानी से रिपेयर करने वाला तरीका, जिससे कि आप इसको बहुत ही आसानी से रिपेयर कर पाएं और आपको बेरिंग जो है वो इसके चेंज करना ना पड़े। देखिए बिल्कुल भी चल नहीं रहा, यही इसमें प्रॉब्लम है। इसे इस रबड़ को जो है वो निकाल देता हूँ ताकि इन बेरिंगों की अच्छी तरह से जो है हम लोग सफाई कर पाए। तो इस टाइप का आपको एक ब्रश ले लेना है और इसमें एक पेट्रोल डीजल या कुछ भी आप डाल सकते हैं जिससे कि ये बेरिंग जो है वो अच्छी तरह से साफ हो जाए। तो मैं इसके अंदर इसमें थोड़ा सा जो है इसमें देखिए मैं थोड़ा सा पेट्रोल जो वो मिट्टी का तेल जो है घासलेट वो डाल देता हूँ, इसको थोड़ा फूलने देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद में दोस्तों मैं इसको ब्रश से जो है वो इस तरीके से साफ करूंगा, ठीक है। इस तरीके से मुझे इसके दोनों बेरिंग जो हैं वो साफ कर लेने हैं। दोस्तों ये बेरिंग मैंने अच्छी तरह से जो है वो साफ कर लिया है। चलिए अब मैं इसका दूसरा बेरिंग जो है वो भी अच्छी तरह से जो है वो साफ कर लेता हूँ और उसके बाद मैं दोनों बेरिंगों में अच्छी तरह से ग्रीस जो है वो लगा देता हूँ। मैं वायर जो है वो इधर को कर देता हूँ और इसके बाद में दोस्तों अब आपको कवर को जो है वो इस तरह से निकाल देना है ताकि वायर जो है वो बिल्कुल भी इसमें कटे नहीं, ठीक है। देखिए इस तरह से आपको इसका कवर जो है वो अलग कर लेना है, ठीक है। तो इसको भी मैं फटाफट से साफ कर लेता हूँ ब्रश से। बेरिंग में ग्रीस लगा दिया है और आप देख पा रहे हैं कि मैंने ग्रीस जो है वो दोस्तों ज्यादा नहीं लगाया है ताकि इधर उधर को ना निकले। दोस्तों आप अपने फैन के भी इस तरह से बेरिंग जो है वो अच्छी तरह से साफ कर सकते हैं। दोस्तों ये बिल्कुल फ्री में आप ठीक कर पाएंगे, इसमें आपका एक भी नया पैसा नहीं लगने वाला है। दोस्तों चलिए इसको मैं अच्छी तरह से फिट करके चेक कर लेता हूं कि ये कैसा चलता है। दोस्तों मैंने इसकी वायर जो है वो अच्छी तरह से लगा दी है। चलिए अब इसको एक बार मैं चेक करके देख लेता हूँ कि ये कैसा चलता है। दोस्तों मैंने फ़िलहाल इसको जो है वो सीरीज़ में लगाया है और आप देख पा रहे होंगे कि ये बहुत ही बेहतरीन चल रहा है। और अब मैं इसको डायरेक्ट भी कर देता हूँ। दोस्तों मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया है और इसमें अब कोई भी दिक्कत नहीं है और आप देख पा रहे होंगे कि ये बिल्कुल भी आवाज़ जो है वो नहीं कर रहा है। दोस्तों मैं इसको बंद कर देता हूँ और दोबारा से मैं आपको दिखाता हूँ इसको लाइट में लगा करके। देखिए ये बिल्कुल ही बेहतरीन चल रहा है। दोस्तों इस तरह से आप अपने
फैन के जो बेरिंग है उनको बिल्कुल फ्री में रिपेयर कर पाएंगे। आपको नए बेरिंग लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, सीलिंग फैन में बेरिंग किस तरह से लगाते हैं, अगर आप इस पर वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी ऑल पर दबा दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।